सुबह की सुनहरी धूप गांव की गलियों में फैल रही थी। मिट्टी की खुशबू में बसी थी रामू की जिंदगी। घर के कोने में सरिता चुपचाप लेटी थी, सांसें हल्की थीं, आंखें भारी। वो मौत को डॉक्टर ने कुछ नहीं कहा, बस सिर हिला दिया और रामू की उम्मीद अंदर ही अंदर टूट गई। उस दिन के बाद रामू और झुक गया, काम से नहीं जिम्मेदारियों से। दिन रात मिट गए, बस एक मकसद बचा। शाम होते ही छोटू दौड़ता हुआ आता। उसकी हंसी घर भर देती। उसे नहीं पता था ये मुस्कान किसी की कीमत पर। छोटू माँ के पास बैठकर सपने सुनाता। माँ, हम फिर मेले जाएंगे ना? सरिता मुस्कुराती। और छोटू सो जाता तो सरिता रोती, आंसू बिना आवाज के गिरते, क्योंकि वो माँ के आंसू थे जो कभी। रात को रामू दीवार से टिक जाता, सांसें भारी, आंखें सवालों से भरी। क्या मैं उन्हें बचा पाऊँ? एक रात सरिता ने धीरे से पुकारा, रामू। उस आवाज में डर नहीं, सिर्फ विदाई थी। सरिता बोली, छोटू को मत बताना, वो बहुत छोटा है। रामू रो पड़ा, लेकिन वादा कर लिया। सुबह की पहली किरण आई और सरिता चली गई। कमरे में शांति थी, रामू की जिंदगी में सन्नाटा। छोटू ने पूछा, माँ कहाँ है? रामू मुस्कुराया, इलाज के लिए गई हैं, प्यार से बोला गया। दिन बीते गए, सवाल वही रहा। रामू हर बार मुस्कुराया और अंदर टूटा रहा। वक्त रुका नहीं, रामू झुकता गया। छोटू बड़ा होता गया, पर कमी वही रही। रामू ने अपनी दवाइयाँ छोड़ दी, हर पैसा बेटे पर लगाया, अपनी जिंदगी पीछे छोड़कर छोटू पढ़ने लगा। माँ की तस्वीर देखता, सवाल समझ नहीं आता पर दिल खाली लगता। एक छोटा सा केक, एक बुझती मोमबत्ती। रामू की आंखों में आंसू थे, गर्व के। कॉलेज का खत आया, दोनों हंस पड़े। जिंदगी ने पहली बार थोड़ी राहत दी। छोटू बोला, माँ कब आएंगे? इस बार रामू चुप रह गया। सच अब बोझ बन चुका था। मेरे प्यारे छोटू, जब तुम ये पढ़ रहे होगे तो मैं इस दुनिया में नहीं रहूंगी, लेकिन तुम्हें दुखी मत होना। तुम्हारे पापा ने तुम्हारे लिए बहुत कुछ त्याग किया है। उन्होंने तुम्हें कभी बताया नहीं कि मैं चली गई, क्योंकि वो चाहते थे कि तुम्हारी बचपन की मासूमियत बनी रहे। अगर कभी तुम्हें लगे कि तुम अकेले हो तो याद रखना, तुम्हारी माँ हमेशा तुम्हारे दिल में है। और हाँ, अपने पापा का बहुत ख्याल रखना। तुम्हारी माँ, सरिता। इस बार छोटू ने हाथ थामा, रामू का इलाज कराया और पिता पुत्र नई सुबह की ओर चल पड़े।